बोला जाता है कल्प वृक्ष के जब पत्ते झड़ते हैं तो पत्तों को लोग अपने घर ले आते हैं, इनकी चूड़ी वगैरह नहीं निकली तो इनने क्या करा, माता रानी का हाथ काट देते हैं, क्योंकि मेरा हाथ यहाँ पर रहा है इतने दिन तो मेरा मंदिर यहाँ पर भी स्थापित करो। तो फिर माता रानी का वहाँ पर मंदिर है, पूरे स्वर्ग से लाया हुआ पेड़ हमारे उत्तराखंड में है, कल्प वृक्ष का पेड़। आप जाएं और वो कल्प वृक्ष के पेड़ को देख के आए। उत्तराखंड घुमूलो क्या टिहरी क्या मुनशारी, उत्तराखंड घुमूलो क्या टिहरी क्या मुनशारी। हाचू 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 हम पहाड़ी नीचू नीचू। हर महादेव, जय वीरकारा बजरंगी, जय उत्तराखंड देवभूमि। सभी पर, आप सभी पर माता रानी का आशीर्वाद हमेशा बने रहे और हमारे उत्तराखंड पर, देश प्रदेश में सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। दोस्तों, जो मैं आज आप लोगों के बीच में जो कहानी लेके आ रहा हूँ, ये उत्तराखंड की मतलब सच्ची घटना है। क्योंकि मैं इसमें ये नहीं लिखूँगा कि कैसे स्थापित हुआ, क्या हुआ, मतलब मैं इसमें आपको वहाँ से दिखाऊँगा, क्योंकि कथाओं का सार सबका एक ही है। क्योंकि शक्तिपीठ जब माता के 52 जब शक्तिपीठ बने थे तो उसी टाइम पर यहाँ हमारी मानिला देवी माता रानी का मंदिर स्थापित हुआ था। उसके बाद कतुरी राजा ब्रह्मदेव जी के द्वारा इस मंदिर को 1428 में एक नए निर्माण के रूप में बनाया गया और उनने अपनी इष्ट देवी माना था मानिला माता को। तो उन्हीं पर आज की जो मेरी कहानी है, तो वो आप पहले मैं आप लोगों को राजमार्ग बताता हूँ आप कैसे यहाँ पहुँचे। आप सबसे पहले रामनगर आए ना, क्योंकि आपको रामनगर से शॉर्ट पड़ेगा अदर नीचे प्लेन्स वालों से। आप बाई ट्रेन आना चाहो बाई ट्रेन से आ सकते हो, और बस से आना चाहो बस से आ सकते हो, और अगर जहाज हेलीकॉप्टर से अगर आना चाहते हो तो आपको पंतनगर उतरना पड़ेगा, नज़दीकी हवाई अड्डा वही है। फिर उसके बाद आप रामनगर पहुंच सकते हो, क्योंकि हल्द्वानी के रूट के रास्ते अगर आपको जाओगे तो ये बड़ा लंबा पड़ जाएगा आपको। हालांकि जा सकते हो लेकिन लंबा रूट पड़ेगा आपको बहुत ज़्यादा। तो इसलिए आप सबसे पहले रामनगर पहुँचे और रामनगर से सीधा भिक्यासन की ओर को निकल जाना। भिक्यासन से आप किसी से भी पूछोगे मानिला देवी मंदिर कहाँ पर है, तो आपको मैप, गूगल मैप वगैरह सब दिखा देता है आज के टाइम पर कि मानिला देवी मंदिर कहाँ पर है। तो दोस्तों चलते हैं हम मानिला माता की ओर को। चलो बोलो मानिला माता की जय, बोलो सच्चे दरबार की जय, अधर्म का नाश हो, सत्य की जीत हो। दोस्तों, जब यह मंदिर आज से 1428 में जब यहाँ पर मंदिर हुआ करता था, तो बोला जाता है जब ब्रह्मदेव ने ये मंदिर की स्थापना करी वो ऐसे ही नहीं करी, क्योंकि यहाँ की जो शक्तियाँ थी वो इतनी प्रचंड थी कि वहाँ के स्थानीय लोग बताते हैं कि यहाँ पर क्या हुआ करता था, पहले माता लोगों से साक्षात बातें करती थी। जैसे मैं वहाँ पर गया हूँ तो मैं अपनी समस्या अगर माता को बताऊँगा तो माता मुझे उत्तर देती थी कि बेटा तेरा ऐसे चल रहा है, या तेरे जैसे आज के डेट में हम डाने दिखाते हैं, तो माता ऐसी ही वहाँ पर अपनी भक्तों की बातें सुना करती थी। और खासियत में यहाँ प्रचलित खासियत में जब आया उत्तराखंड मानिला मंदिर, जो यहाँ की रात्रि में यहाँ पर हमारा जो पहाड़ी ढोल बाजा और जो नगार होते हैं वो बजते हैं। अगर आज भी अगर आप जाओगे, अगर प्रमाण आपको चाहिए तो रात्रि में आप वहाँ जाओ तो आपको रात्रि ऐसी होगी तो आपको ढोलू की आवाज़, नगाड़ों की आवाज़, बाजू की आवाज़ आपको वहाँ सुनाई देगी लगातार। क्योंकि बोलते हैं हमारे जो पहाड़ी नृत्य वगैरह होते हैं तो भगवान इनमें नाच करा करते हैं, ये नृत्य वगैरह में, ये इनके डेली आज भी इनकी सभा लगती है वहाँ पर। और हर कोई, अब क्या होता है, टर्निंग पॉइंट यहाँ पर आता है कि जब लोगों ने इस बात को देखा, सुना, सब चीज़ों करा, तो अब विदेशों में भी फैली, सब जगह फैली, तो लोग सर्च टीम लेकर आ जाते हैं अपनी। कहीं खुदाई करी उन्होंने कहा कहीं स्पीकर तो नहीं लुका रखे हैं, कहीं इधर तो नहीं आ रखे हैं, कोई तो पहाड़ खोदे, क्या खोदे, बहुत सारी चीज़ें खोदी, लेकिन इनको कुछ नहीं मिला वहाँ पर पुरातत्व विभाग को। क्योंकि पहाड़ी आदमी हमारे कभी छल छितर नहीं करते हैं। नीचे प्लेन साइड में चल जाता है कि यार हाँ लूटने के कई तरीके होते हैं, लेकिन हमारे प्लेन साइड में कुदरती, हमारे जो पहाड़ साइड में होता है ये कुदरती होते हैं सब चीज़। जैसे आप कसाड़ देवी माता के वहाँ पर जाओगे तो जहाँ पर माता की मूर्ति है वहीं पर पूरी पृथ्वी का केंद्र बिंदु है।
अब ये सोचने वाली बात है कि कुदरती कि हमने तो बनाया नहीं वहाँ मंदिर और ना किसी ने बनाया है, तो कितने वैज्ञानिक आए, सब ने आए, सर्च कराया सारी चीज़ें, वहाँ पर क्यों ध्यान लगता है, किस लिए होता है, तो लास्ट में वहाँ पर बताया गया कि मैग्नेटिक चुंबक का वहाँ पर दोष है। तो उसी प्रकार से मानिला माता के वहाँ पर भी जब पूरी सर्च वगैरह करी, सारी चीज़ करी, तो उन्होंने कुछ नहीं पाया। तो ऐसी शक्ति यहाँ पर माता रानी की है। और सबसे बड़ी बात यह है यहाँ पर जो भगवान श्री कृष्ण ने अपनी पत्नी के लिए कल्प वृक्ष का पेड़ लेकर आए थे और स्वयं देवराज इंद्र से जो युद्ध वगैरह करा था उनने, बोला जाता, फिर बाद में तपस्या भी करी उनने हिमालय में महादेव की। तो अंत में जब कल्प वृक्ष का पेड़ जमीन पर लेके सत्यभामा आते हैं, तो बोला जाता है वो कल्प वृक्ष का पेड़ आज भी हमारे उत्तराखंड में मानिला में है। कल्प वृक्ष का पेड़ वह होता है जो केवल मात्र स्वर्ग में पाया जाता है और कहीं नहीं पाया जाता है। तो कल्प वृक्ष के पेड़ से आप कुछ भी मांगोगे वहाँ पर, तो आपकी मान्यता अवश्य पूरी होगी। और ये पूरी सोचने वाली बात है कि कल्प वृक्ष का पेड़ मतलब हमारे उत्तराखंड में है, लेकिन हम कहीं पर अपने ज्ञान प्रचार को कम फैला पाते हैं। इस वजह से हम कहीं ना कहीं, और अगर कहीं नीचे साइड में होता है या कुछ भी होता है, तो वो इनका लगातार कल्प वृक्ष का प्रचार करते रहते। लेकिन हमारे उत्तराखंड में शायद इस चीज़ का साधन वगैरह कम हुआ, तो इस वजह से काफ़ी लोगों ने कम करा है इसका प्रचार। तो मैं चाहता हूं कि जो कल्प वृक्ष का जो पेड़ है, वहाँ पर आज भी कल्प वृक्ष के पेड़ के सामने लोग आते हैं और अपनी मन्नतें मांग के जाते हैं, तो मन्नतें पूरी होती है। बोला जाता है कल्प वृक्ष के जब पत्ते झड़ते हैं तो पत्तों को लोग अपने घर ले जाते हैं। कोई अपने तिजोरी में रखता है, कोई अपने कहाँ रखते हैं, कोई कहाँ रखते हैं। मतलब इस तरीके से लोगों की आस्था, अटूट आस्था बनी हुई है वहाँ पर। अब दोस्तों ये तो बात हो जाती है माता रानी के जो मंदिर के चमत्कारी शक्तियाँ हैं, मैंने वो आप लोगों को बता दी है। अब मैं बताता हूँ माता रानी की कहानी। जब मानिला देवी माता की स्थापना हुई और काफ़ी लोग वहाँ पर जाते थे और जो मूर्ति थी माता रानी की साक्षात लोगों से बातें करती थी, तो सब प्रचलित में। और माता रानी को जो वहाँ के स्थानीय लोग थे वो जेवर से पूरे लादे रहते थे, जैसे उनके सोने के कंगल हो गया, गले में हार हो गया, कानों में कुंडल हो गया, नथुनी हो गई। जो हमारी महिलाओं के श्रृंगार होते हैं वो हर हमेशा क्या रहते हैं, देवियों को चढ़ाते हैं, हमारे घर की कुलंकारी देवियों को, तो माता रानी को चढ़ाते थे। तो दिन में जो होते हैं पुजारी वगैरह जो दिन में आते रहते हैं, तो वहाँ पर क्या हुआ, चोर भी आए। अब रात्रि के समय मंदिर अकेला रहता है, वहाँ पर कोई ऐसा नहीं कि 15-20 की, कि हमारे पहाड़ में बहुत कम लोग इस चीज़ का वो करते हैं। तो चोरों ने ठान ली कि यार हम यहाँ से क्या करके ले आएंगे, चोरी करके ले आएंगे ये सारी चीज़ें, क्योंकि चोरों के मन में तो चोरी आ जाती है, चाहे कहीं भी रहे। तो जैसी रात हुई तो रात्रि में क्या हुआ, वो चोर आ गए, 4-5 चोर आ गए। तो उन्होंने क्या करा, पहले माता रानी की मूर्ति को उखाड़ना चाहा। तो काफ़ी जोर लगाया, काफ़ी प्रयास लगाया, तो वो मूर्ति नहीं उखड़ी इनसे। तो इनने कहा कैसे निकल ले, कैसे निकले। फिर इनने माता रानी के हाथ से जेवर निकालना चाहे, तो इनके हाथ से वो इनकी चूड़ी वगैरह नहीं निकली। तो इनने क्या करा, माता रानी का हाथ काट देते हैं, चूड़ी निकाल ले। जैसे इनने माता रानी का हाथ काटना चाहा तो माता रानी ने आवाज़ दी, मुझे बचाओ बचाओ बचाओ, कोई है मुझे बचाओ, कोई मुझे बचाओ बचाओ करके माता रानी ने 3-4 बार आवाज़ दी। तो जो पुजारी जी थे वहाँ के, पुजारी जी ने सोचा कि यार मेरे को सपन हो रहा है शायद ये, और सपनों में माता रानी बोलती है तो वैसी बोल रही होगी माता रानी। तो पुजारी जी फिर सो गए। तो पुजारी जी भी नहीं गए, और उनने क्या करा, माता रानी का जब ये बचाओ बचाओ सुना, हिस्सा जोर शोर से सुना, तो वो भाग गए वहाँ से चोर। तो चोर भाग गए, तो वो जो हाथ था माता रानी का, हाथ कट गया था, वो हाथ को ले गए, हाथ कट गया था। जब हाथ कट गया था तो उनने फिर हाथ को फेंक के चले गए वो भी। तो अगले दिन सुबह हुई, जब सुबह हुई तो अगले दिन, तो जब वहाँ पुजारी गए तो पुजारी ने देखा कि माता रानी, जब उन्होंने देखा वो दृश्य देखे रह गए। उन्होंने कहा अरे माता रानी के हाथ से हाथ गायब है, माता रानी का हाथ टूट गया, कैसा हो गया, ये महापाप हो गया है, ये किसने कर दिया महापाप ऐसा।
तो उनने देखा, उनने वार पार देखा, सारी जगह देखा कि माता रानी का हाथ गया तो गया कहाँ, टूटा हुआ हाथ गया तो गया कहाँ। तो जाके कहाँ मिलता है, वो तल्ला मालीला में जाके वहाँ पर मिल जाता है माता रानी का हाथ। जब वहाँ पर माता रानी का हाथ मिलता है तब वो देखते हैं, तो जैसे वो हाथ को छूते हैं तो वो हाथ से आवाज़ आती है कि अब मेरा मंदिर यहीं पर स्थापित करो तुम, अब क्योंकि मेरा हाथ यहाँ पर रहा है इतने दिन, तो मेरा मंदिर यहाँ पर भी स्थापित करो। तो फिर माता रानी का वहाँ पर मंदिर बना। तो एक होता है आदि शक्ति पीठ, जहाँ पुराना मंदिर है तो वहाँ पर बोलता है आदि शक्ति पीठ, मतलब बहुत पुराना मंदिर है। आदि मतलब बहुत पुराना मंदिर है। और जो इधर वाला जो मंदिर हो जाता है तो उसमें क्या बोलते हैं, उसको शक्तिपीठ बोलते हैं। तो ये 2 नाम से माता का वहाँ पर मंदिर जग विख्यात है। और कभी आपको टाइम मिलेगा तो आप अवश्य माता रानी के मंदिर जाएं। और ऐसा चमत्कारिक मंदिर है, पूरे स्वर्ग से लाया हुआ पेड़ हमारे उत्तराखंड में है, कल्प वृक्ष का पेड़। आप जाएं और वो कल्प वृक्ष के पेड़ को देख के आएँ, क्योंकि ये किसी किसी के भाग्य में, सौभाग्य में होता है। अपने जीते जी स्वर्ग वाली चीज़ तुम धरती पे देख लो, तो ये बहुत कम होता है दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को सबको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करना दोस्तों। धन्यवाद।